जय विज्ञान मु चित्तरंजन दास स्वागत करुछु मोर यूट्यूब चैनल आखि पलक रे विज्ञान। ये चैनल टी संपूर्ण विज्ञान भित्तिक केवल तुम मान विज्ञान रो आकर्षण को बढ़ावा विज्ञान प्रति भल पाइबा मोर चेष्टा। आसतु आज जानिबा ध्वनि रो जो यांत्रिक शक्ति किपरि स्थानांतरित हुए तापाई एक सुंदर परीक्षाटी जोटा आमर एक टीएलएम रूप भी आम कार्य करिपरिबा और सुंदर भाव में बुझीपर। देखु मु गोटे लंबा टेपटे नहीं माने सेलो टेपटे नहीं एवं ताकू रखुची एवं यही लंबा सेलो टेप भितर यही लंबा सेलो टेप उपरे किछि स्ट्रो पाइप जेटा आम बजार रे मिलुची स्ट्रो पाइप को आमे जदि गोटे पर गोटे समान डिस्टेंस रे एवं समान माप रे रखिबा ताकू देखंतु गोटे पर गोटे केडे सुंदर स्ट्रो पाइप को रखी आम गोटे चेन टे प्रस्तुत करवा जो चेन को आम गोटे टीएलएम रूपे नहीं पारिबा। तो जहाँफल आम अति सहजरे ध्वनि यांत्रिक शक्तिटा किपरि गति करचु आम ताकू बुझे पारिबा। देखंतु केडे सुंदर गोटे दुईटा तीनटा चारटा पांचटा एमती करी आम 20-25 पर्यंत एक लंबा चेन टे गठन करि परिबा एवं ताकू गोटे कलर कले भी करि परिबा गोटे पर गोटे अलग कलर रखी एक सुंदर भाव भी तैयारी करि परिबा एवं रखी सारा सेल ठीक ता विपरीत दिगरे देदेबा कारण या थरे कले आमको जीवन सारा आम या रखिपर। तो सेलो टेपटी को विपरीत दिगरे देवा फल कौन हम ना तार अठा अंशटी पूरा बंद हो रही आम सुंदर भाव में गुड़ेकी गोटे टीएलएम रूपे रखिपर। तेणु देख मुझे विपरीत पटे पकई तार विपरीत दिगरे सेलो टेप देउछि। तो यह हूँ ध्वनि यांत्रिक तरंग। एक्चुअली तरंग आमको दुई प्रकार अनुदैर्घ्य विशिष्ट तरंग और अनुप्रस्थ विशिष्ट तरंग। अनुदैर्घ्य विशिष्ट तरंग रे ध्वनि गति करे किंतु ये जो उदाहरण दूची ये दुईटाकर आम उदाहरण नहीं पारिबा किंतु बेसिकली अनुप्रस्थ विशिष्ट तरंग उदाहरण हम किंतु आम ये प्रमाण करते चाहूचे जे गोटे यांत्रिक शक्ति रूपे किपरि ध्वनि गति करुची क्या ध्वनि जो कंपन फल से यांत्रिक शक्ति फल ता गति करें। एवं देख मु सेलो टेपटी को ठीक तार विपरीत पटे समान भाव में ताकू रखुची। समान भाव रखा फल कौन हम ना एक सुंदर भाव में टीएलएम प्रस्तुत हो यह फल आम अन्य पिला को देखी पार। एवं आमर उभय पटर सेलो टेप लगी जाइए प्रस्तुत होमर टीएलएम ताको आम धीरे के उठे नवा एवं उठे नहीं दुई पटे आम दुईटी पिला को दई कि निजे धरी ताकू दुई पटे धरिबा एवं देखु जितेबाला स्ट्रो गुड़ स्थिर अच्छी मु गोटे छोट आघात रे दौची गोटे मुंडरे पाइप एवं ताहा पूरा चेनटा जगार पाइप भितर खेली जाउची अर्थात जितेबाला मु गोटे स्ट्राइक को आघात करुची तार कंपन फल से ता माध्यम देई समस्त पाइप पाखरे पहुँचुची। तो ये एक सुंदर उदाहरण हो पार आम ध्वनि यांत्रिक शक्ति किपरि गति करे किपरि कणिका मान को गोटे पर गोटे गोटे पर गोटे आघात दिए तांको भितरे कंपन सृष्टि करी जे को आम कहूथिबा जगारू अन्य जगह को पहुँची पारे। देखो एपटू भी आघात देले सेपट को जाउची एवं सेपटू आघात देले एपट को आसूची जो पट भी गोटे को आम जदि आघात दौचे से पट को जाई पारुचे। या आम नवम श्रेणी ध्वनि चैप्टर सुंदर एक विषय। धन्यवाद।